देखिए, आप अच्छे से अच्छा ब्रांड ले रहे हैं पीने के लिए, ताजगी नहीं आ रही, कुछ तो छूट रहा है, लग रहा है वो छूट रहा है। चखना, चखने की कमी, अच्छा चखना नहीं, ऐसा चखना बताऊंगा ना, वह चखना खंबा का खंबा निकल जाओगे बे। तो थोड़े बॉयल चने लेंगे, 5 पापड़ को आपको डीप फ्राई करना है, वो चने में क्रश कर देना है। उसके बाद प्याज डाल देना, टमाटर डाल देना, 3 से 4 हरी मिर्चें डाल देना, साथ ही साथ इसमें हरा धनिया चॉप किया और 2 चम्मच डाल देना, काली मिर्च का पाउडर, उसके बाद लाल मिर्च पाउडर, जलन होने के लिए, आग लगाने के लिए, ठीक है। नमक, नींबू का रस निचोड़ देना, चाट मसाला डाल देना, अच्छी तरह मिला लेना। अब खोलो खंबा, देखो लाइफ में क्या तंटे लगते हैं, मजा आता है।